हेलो एवरीवन, वेलकम टू यूट्यूब चैनल सिविल सर्विस एजुकेशन, जहां आपको यूपीएससी एंड अदर सिविल सर्विस एग्जामिनेशंस रिलेटेड करंट अफेयर्स और भी बहुत कुछ मिलेंगे। आज का हमारा टॉपिक है करंट अफेयर्स ऑफ 11 जून 2021। वीडियो के आखिर में एक मोटिवेशनल कोड भी दिया गया है, जब जरूर देखें, जो आपके फ्यूचर को ब्राइट और गोल्स को अचीव करने में हेल्प करेगी। पहला पॉइंट, इंडिया रिकॉर्ड्स 91,702 न्यू केसेस, 3,403 deaths. India reported 91,702 new cases of COVID-19 and 3,403 new fatalities, taking the infection tally to 2,92,74,823 and death tally to 3,63,079 deaths, according to the Union Health Ministry data updated on Friday morning. So, इंडिया ने लास्ट 24 आवर्स में 91,702 न्यू इन्फेक्शंस पाए गए और 3,403 न्यू डेथ भी रिकॉर्ड की गई, जो टोटल टैली को ले जाता है केसेस की टैली को 2,92,74,823 और डेथ टैली को ले जाता है 3,63,079 डेथ्स। तमिलनाडु में सबसे ज्यादा लोगों को इन्फेक्शन हुआ, 16,813 केसेस देखे गए। केरला में 14,424 एंड महाराष्ट्र में 12,207 केसेस पाए गए। महाराष्ट्र में सबसे ज्यादा लोग मारे गए 393 कैजुअलिटीज के साथ, तमिलनाडु में 358 एंड कर्नाटका में 194 लोग मारे गए। नेक्स्ट, Bihar in fudging row as COVID-19 toll jumps by 72% after recount. Bihar's opposition on Thursday accused Nitish Kumar government of fudging data after the COVID-19 death tally in the state jumped by a whopping 72.84% after a recount by the authorities. So बिहार का opposition ने नीतीश कुमार गवर्नमेंट को बहुत ज्यादा क्रिटिसाइज किया, अक्यूज किया और कहा कि ऐसा कैसे हो सकता है कि COVID-19 डेथ टोल डायरेक्टली एक दिन में 72.8% से जंप करता है और जो कि 1 से 2% तक था वो डायरेक्ट 72.8% हो चुका है। और ये कहा गया कि उनकी गवर्नमेंट, नीतीश कुमार की गवर्नमेंट ने डेथ जो रिकॉर्ड है उसको दबा के रखा था मीडिया से। On June 7th, the official figure of COVID-19 deaths were 5,424. So June 7th में 5,424 डेथ COVID-19 डेथ फिगर पाई गई और नेक्स्ट डे में 9,375 तक वो डेथ रिकॉर्ड चली गई थी। सो एक दिन में ऑलमोस्ट 4,000 डेथ रिकॉर्ड की गई बिहार में। In the verification exercise that lasted 15 to 20 days, the government added 3,951 more death. So 15 से 20 दिन में जो वेरिफिकेशन एक्सरसाइज था उसमें और भी ज्यादा 3,951 मोर डेथ ऐड की गई। So most of them happened in the second wave of COVID-19 since the April 2021, said the health officials. So health officials का कहना है कि ये जो डेथ्स है ये सेकेंड वेव में हुआ है और अप्रैल 2021 के बाद हुआ है और इतनी सारी डेथ्स जो है वो दबा के रखी गई थी। Next, focus on second dose for healthcare workers and frontline workers. States have been advised to focus on the second dose of COVID-19 vaccination coverage among healthcare and frontline workers. और healthcare और frontline workers को सबसे पहला प्रायोरिटी दिया गया था और सबसे पहले प्रायोरिटी देते हुए उनको फर्स्ट डोज ऑफ वैक्सीन भी दिया गया था। अब स्टेट्स को ये एडवाइस दिया गया है कि आप लोग हेल्थ केयर वर्कर्स और फ्रंटलाइन वर्कर्स को सेकेंड डोज सबसे पहले दो। A release issued by the Union Health Ministry said Health Secretary Rajesh Bhushan chaired the high-level meeting on Thursday and informed states and union territories of the modifications in COVID platform. So, ये मीटिंग की गई थी हेल्थ मिनिस्ट्री और दूसरे यूनियन टेरिटरीज स्टेट्स के जो हेल्थ मिनिस्टर्स हैं उनके साथ, और ये कहा गया था कि कोविन प्लेटफॉर्म जो है उसको मॉडिफाई किया जाएगा और उसे एम किया जाएगा कि वो और भी ज्यादा लोगों को रजिस्ट्रेशन करने का मौका दे और भी ज्यादा इफेक्टिव रहेगी कंट्री वाइड। नेक्स्ट, doctors welcome ministry's treatment protocol for children. Doctors, while welcoming the Union Health Ministry's latest treatment guidelines for COVID-19 management in children, underline the need to create awareness to prevent misinterpretation which could prove counterproductive. So डॉक्टर ने ये वेलकम किया कि यूनियन हेल्थ मिनिस्ट्री बच्चों को भी ट्रीटमेंट करना चाहती है कोविड से। सो ये उन लोगों ने वेलकम किया और इसको वेलकम करते हुए, गाइडलाइन को वेलकम करते हुए उन्होंने ये भी कहा कि इसके बारे में हमें अवेयरनेस फैलाना पड़ेगा। वैक्सीन की तरह ये ना हो, वैक्सीन आ गया उसके बाद आप अवेयरनेस नहीं फैला रहे, इसीलिए कुछ लोगों को लग रहा है कि वैक्सीन खतरनाक हो सकती है। ठीक वैसे ही यहाँ पे भी वैसे ही लगेगा, कुछ बच्चों को अगर ट्रीटमेंट के लिए लिया जाएगा तो वो कहा जाएगा कि ये खतरा हो सकता है बच्चों के लिए। सो इसके लिए एक अवेयरनेस क्रिएट करना पड़ेगा ताकि लोगों को गलत फहमी ना हो। द डायरेक्टरेट जनरल ऑफ हेल्थ सर्विसेज in its guidelines
for the management of COVID-19 among children has said that remdesivir is not recommended in this population and that is an emergency use authorization drug. So जो डायरेक्टर जनरल है हेल्थ सर्विस के, उन्होंने क्लियर कह दिया कि बच्चों की ट्रीटमेंट तो होगी लेकिन उसमें रेमडेसिविर ड्रग यूज नहीं किया जाएगा क्योंकि वो एक इमरजेंसी यूज ऑथराइजेशन ड्रग है और वो बच्चों के लिए यूज नहीं किया जाएगा. नेक्स्ट, उड़ीसा ट्राइबल फ्री विलेज फियरिंग जैब. Tribals in Orissa, Raigada district fled the village after locking up their houses to avoid taking the COVID-19 vaccine. The incident took place at Champakana under Kulknara block of Raigada. So, Raigada district में, उड़ीसा के रायगढ़ डिस्ट्रिक्ट में जो चंपकाना विलेज है, वहाँ के लोग जो है देखे गए कि वैक्सीन लेने के डर से अपने घरों को बंद करके वो लोग फरार हो चुके हैं. वो लोग सब वहां से भाग गए. द डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन हैज हेल्ड अवेयरनेस कैंप एक्सप्लेनिंग द बेनिफिट्स ऑफ इनोकुलेशन. वहां पे एक अवेयरनेस कैंप लगाया गया था डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से. ये कहा जा रहा था कि वैक्सीन कितनी फायदेमंद है, कितनी बेनिफिशियल है और ये आपको लेनी पड़ेगी. लेकिन जैसे ही वो अवेयरनेस कैंप लगाया गया, सब लोग, जितने भी लोग थे वो विलेज में, वो लोग अपने अपने घरों को लॉक किया और वहां से भाग गए. अब ये ऐसा क्यों हुआ, लोगों को ऐसा क्या लगा कि कोविड-19 वैक्सीन क्या है? सो डॉक्टर शैलजा जो ट्राइबल्स में हेल्थ कम्युनिटी चलाते हैं, उन्होंने कहा कि एक व्हाट्सएप वीडियोस वायरल हुआ था कि वो उसमें दिखाया जा रहा था कि जो जो इंसान वैक्सीन ले रहा है 2 साल बाद उनकी मौत हो जाएगी, वो लोग मर जाएंगे. तो ये फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पे डिक्लेयर कर देना चाहिए कि ये जो वीडियो है जो कहते हैं कि 2 इयर्स बाद जो डेथ हो जाएगी, ये एक फेक वीडियो है. ये एक वीडियो बनाई गई थी लोगों को डराने के लिए. सो ये रियल वीडियो नहीं है, ऐसा कुछ भी रियल नहीं है, ये फेक है. सो ये वीडियो उन लोगों ने जब देखा तो उनको भी डरा गया और इसलिए वो लोग अपने अपने घर छोड़कर भाग गए. नेक्स्ट, प्रोग्राम हेल्प्स वुमेन hone business skills. A series of women's entrepreneurship development programs launched by the Jaipur-based research institution has helped a number of women in Rajasthan overcome barriers to business creation and self-employment during the COVID-19 pandemic. So, Jaipur-based एक research institute ने एक program start किया, Women's Entrepreneurship Development Program. और ये program के तहत जो घर बैठे women है, वो लोग business creation और self-employment के लिए अप्लाई कर सकती है. इसमें सिखाया जाएगा कि बिजनेस, घर बैठे बिजनेस कैसे क्रिएट किया जाता है, स्टार्टअप्स कैसे की जाती है. द गाइडेंस हैज इनेबल्ड देम टू टेक अप स्टार्टअप प्रोजेक्ट्स विद प्रॉफिटेबल आउटकम. सो ये गाइडलाइन को मानते हुए अगर चले तो वो लोग को स्टार्टअप प्रोजेक्ट भी दिया जाएगा और वो लोग को ये भी सिखाया जाएगा कि आप बिजनेस को किस तरीके से स्टार्ट कर सकते हैं, कैसे चला सकते हैं, कैसे प्रॉफिट कर सकते हैं एंड वगैरह वगैरह. नेक्स्ट, Maharashtra government clears action plan to protect heritage trees. The Maharashtra cabinet on Thursday passed an action plan to protect and preserve trees older than 50 years in urban areas by terming them heritage trees. Maharashtra cabinet ने एक प्लान पास किया, एक्शन प्लान, जिसके तहत 50 years के ऊपर जितने भी ट्रीज है महाराष्ट्र के अर्बन एरियाज में, उनको प्रोटेक्ट किया जाएगा और प्रिजर्व किया जाएगा और उसको टर्म किया जाएगा एज अ हेरिटेज ट्रीज. 50 years के अब ट्रीज को हेरिटेज ट्रीज माना जाएगा. The state will also bring about amendments in the Maharashtra Protection and Preservation of Trees Act. As per the plan, trees older than 15 years will be termed heritage trees. So 50 years के ऊपर के ट्रीज को हेरिटेज ट्री कहा जाएगा और ये जो प्लान है ये प्रोटेक्शन एंड प्रिवेंशन ऑफ ट्रीज एक्ट के अंदर इसको अमेंड भी किया जाएगा, मतलब इसको लागू किया जाएगा. The Environment and the Climate Change Department will issue guidelines in consultation with the State Forest Department based on existing method. और ये State Forest Department के साथ भी कंसल्टेशन किया जाएगा, existing method के साथ इसको भी गाइडलाइन में इशू किया जाएगा. Next, Chime Telescope yields unprecedented results. Scientists with the Canadian Hydrogen Intensity Mapping Experiment collaboration, जो Chime Telescope कहा जाता है, which includes researchers at the Pune-based Tata Institute of Fundamental Research and National Center for Radio Astrophysics, have assembled the largest collection of fast radio burst FRBs in the telescope's first FRB catalog. So, जो Chime Telescope होता है, इसको यूज करते हुए पुणे बेस्ड जो टाटा इंस्टीट्यूट ऑफ फंडामेंटल रिसर्च है एंड नेशनल सेंटर फॉर रेडियो एस्ट्रोफिजिक्स जो है, इन दोनों ने मिलके एक लार्जेस्ट कलेक्शन ऑफ फास्ट रेडियो बर्स्ट को असेंबल किया, जो कि ये टेलीस्कोप का फर्स्ट एफआरबी कैटलॉग में शामिल होता है. सो ये जो
एफआरबी है, ये क्या है? एफआरबी इज अ फास्ट रेडियो बर्स्ट, मतलब एक बर्स्ट होती है यूनिवर्स में, एक फास्ट लाइट होती है जो बहुत मिली सेकेंड के लिए होती है, और वो लाइट कितने दूर से आती है, कहाँ से आती है, क्या है, ये रिकॉर्ड करने के लिए ये काइम टेलीस्कोप तैयार किया गया था. और while catching sight of FRB is considering a rare thing in the field of radio astronomy. Prior to the CHIME project, radio astronomers had only caught sight of around 140 bursts in the scopes since the first FRB was spotted in 2007. So, रेडियो एस्ट्रोनॉमी के लिए एफआरबी को साइट करना, एफआरबी को देखना या सुनना, ये उनके लिए बहुत ही रेयर थिंग होता है. लेकिन क्राइम प्रोजेक्ट आने के बाद ऐसे एफआरबी उन लोगों ने पहले भी सुना है. 2017 में 140 बर्स्ट जो कि सबसे ज़्यादा था, लेकिन रिसेंटली ये देखा गया कि इससे भी ज़्यादा सिग्नल्स वहाँ से आ रहे हैं. तो दूर दूर गैलेक्सी से भी एक छोटी सी भी जो लाइट, ब्राइट लाइट जो ब्लिंक होती है, वो भी काइम टेलीस्कोप में पकड़ लिया जाता है. Next, US to donate 500 million doses to world. The US will purchase 500 million doses of the Pfizer-BioNTech COVID-19 vaccine and donate them 90 to 92 low and middle income countries and the African Union. So USA ने कहा कि हम लोग फाइजर एंड बायोटेक से जो कोविड-19 वैक्सीन है वो परचेस करेंगे, 500 बिलियन वैक्सीन परचेस करेंगे, 500 मिलियन वैक्सीन खरीदेंगे, और जितने भी 92 लो एंड मिडिल इनकम कंट्रीज है उनको डोनेट करेंगे और अफ्रीकन यूनियन को भी डोनेट करेंगे. द वैक्सीन विल बी शिप्ड फ्रॉम अगस्त ऑनवर्ड्स. तो अगस्त से ये शिपिंग स्टार्ट हो जाएगी और 200 मिलियन डोजेस इस साल डिस्ट्रीब्यूट की जाएगी और 300 मिलियन डोजेस नेक्स्ट ईयर डिस्ट्रीब्यूट की जाएगी 92 लो एंड मिडिल इनकम कंट्रीज को और अफ्रीकन यूनियन को. Rich countries have come under increased pressure to not sit on orders of excess vaccine, as many in middle and lower income countries remain unvaccinated. So जितने भी rich countries हैं वो लोग वैक्सीन ज़्यादा प्रेफर नहीं कर सकते, क्योंकि अभी भी बहुत ऐसे लो और मिडिल क्लास कंट्रीज है जिनको अभी भी वैक्सीन नहीं मिली, जो अनवैक्सीनेटेड है. तो पहले उनको दिया जाएगा, उसके बाद जो रिच कंट्रीज है उनको मिलेगा. Myanmar military charges Suu Kyi with corruption. The Myanmar Junta has charged deposed civilian leader Aung San Suu Kyi with corruption over claims she accepted illegal payments of gold and more than $500,000 in cash. So, म्यांमार की जो मिलिट्री है, जनता है, वो लोग ने आंग सान सू की जो सिविलियन लीडर है उनके ऊपर चार्ज डिपोज किया कि वो करप्शन की शिकार है, और उन्होंने इलीगल पेमेंट एक्सेप्ट किया, गोल्ड और $500,000 इन कैश. सो ये उन्होंने भी क्लेम किया था कि हाँ उन्होंने लिया था. द कंट्री हैज बीन इन टर्मोइल सिंस द जनरल आउसेस मिस सू की ऑन February 1st. सो February 1st से उनको डिटेन कर लिया गया था. उसके बाद बहुत ज़्यादा प्रोटेस्ट हुई थी, 850 लोग मारे गए थे प्रोटेस्ट में, और आंग सान सू की के ऊपर अब करप्शन का भी चार्ज लगा दिया गया. सो ये पहली बार नहीं है कि वो हाउस अरेस्ट में है. इससे पहले भी वो 15 साल के लिए हाउस अरेस्ट में थी. 2010 में वो रिलीज हुई थी. उसके बाद उन्होंने अपना पार्टी को ऊपर उठाया था, इलेक्शन जीता उन्होंने. इलेक्शन जीत के वो वहाँ के प्राइम मिनिस्टर बनी, प्रेसिडेंट बनी. उसके बाद म्यांमार को चलाया. अब फिर से उन्हें डिटेन कर लिया गया और वो फिर से हाउस अरेस्ट में चली गई है. नेक्स्ट, Delta variant is taking hold of Europe. The World Health Organization's Europe director warned that the highly transmissible Delta variant of SARS-CoV-2 is poised to take hold in the region. So, World Health Organization WHO का कहना है कि जो डेल्टा वेरिएंट है कोविड-19 का, ये बहुत ही ज़्यादा खतरनाक है और ये एक रीजन को अगर पकड़ लेती है तो वहाँ पे वो पकड़ के बैठ जाती है. तो अभी फिलहाल बहुत सारी कंट्रीज यूरोप में रेस्ट्रिक्शन को ओपन करने वाली थी, गैदरिंग करने वाली थी और क्रॉस बॉर्डर ट्रैवलिंग भी चल रहा था. लेकिन अब जब डेल्टा आ गया, डेल्टा वेरिएंट वहां पे पहुंच चुका है, तो ये अब उनके लिए बहुत ज़्यादा खतरा बन चुका है. सो हु ने ये कहा कि अभी भी लोगों को वार्निंग दी जाती है कि वो लोग घर से बाहर निकले तो सावधानी से निकले, और जो 60 ईयर्स के ऊपर जो लोग हैं उनको और भी ज़्यादा प्रोटेक्ट रहना पड़ेगा, क्योंकि ये डेल्टा वेरिएंट ऐसा है, ये वैक्सीन के अंदर से भी आपके अंदर घुस सकता है, वैक्सीन इसे नहीं रोक सकती. नेक्स्ट इज इंपॉर्टेंट डेज, और 11 जून का कोई भी इंपॉर्टेंट डेज नहीं है, लेकिन 11 जून का एक इंपॉर्टेंट इवेंट है और वो है द आगरा हाई कोर्ट
जो अभी इलाहाबाद हाई कोर्ट माना जाता है, वो इस्टेब्लिश्ड हुआ था इंडिया में 11 जून 1866 को। एंड लास्ट बट नॉट द लीस्ट इज टुडेस कोट, और आज का मोटिवेशनल कोट है, यू कैन नॉट विन इन लाइफ इफ यू आर लूजिंग इन योर माइंड, इफ योर माइंड इज स्ट्रांग देन योर लाइफ विल बी स्ट्रांग। तो अगर आप आपके दिमाग में हार रहे हो तो फिर आप अपने लाइफ में कभी नहीं जीत सकते। अगर आपको अपने लाइफ में जीतना है, अगर आपको लाइफ में कुछ भी हासिल करना है, तो पहले अपने दिमाग को जिताना पड़ेगा, अपने दिमाग को एक परफेक्ट सिचुएशन में लाना पड़ेगा, उसको जीत दिलानी पड़ेगी, उसके बाद ही आप अपनी लाइफ में जीत सकते हो। जब तक आप दिल से सोचोगे, दिमाग से नहीं सोचोगे, तब तक आप नहीं जीत सकते। सो दिमाग को पहले जिताना है, दिमाग को स्ट्रॉन्ग करना है, माइंड को स्ट्रॉन्ग करना है, उसके बाद हमें आगे बढ़ना है। तब जाके हमारा लाइफ भी स्ट्रांग होगा और हम अपने लाइफ में अपने जीतेंगे भी और सक्सेसफुल भी बनेंगे। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो आप इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और सब्सक्राइब जरूर कीजिए। थैंक यू।